दोस्तों, अब लकड़ी काटना निहायत ही आसान। आज मैं आपको एक ऐसी मशीन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके साथ आप छोटी मोटी लकड़ी के बड़े बड़े पेड़ और दरख्त काट सकते हैं। लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो अब तक वक्त पहुंचती रहे। दोस्तों, आपको छोटी छोटी लकड़ी काटते हुए तरह तरह के मैनुअल टूल का इस्तेमाल करना पड़ता है। हम आपको दे रहे हैं एक ऐसी मशीन जो घंटों का काम करे मिनटों में। वो कैसे, इसकी वर्किंग वीडियो में जान लेते हैं। दोस्तों, अब वर्किंग वीडियो देखने के बाद अब मशीन के बारे में मज़ीद जान लेते हैं। दोस्तों, ये फिर रोल पे चलने वाला चेंस है, कुछ लोग इसे आरा मशीन भी कहते हैं। अगर इसके ब्लेड की बात करें तो 24 इंच का इसका ब्लेड है। दोस्तों, अगर इसके मॉडल की बात करें तो जोमैक्स ZMC 5602 इसका मॉडल है। अगर इसके इंजन मॉडल की बात करें तो 54.5 cc इसका इंजन मॉडल है। अगर इसको HP में देखें तो 3.5 HP का इसका इंजन है सर। 7 पेट्रोल वाली कैन है, एक कीफ है पेट्रोल डालने के लिए, मैनुअल बुक है, बुक को फॉलो करके इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। साथ में टूल है, सफ़ेद जैन है। चलाने का तरीका नहायत ही आसान है। इसका ऑन ऑफ बटन है, चलाने से पहले इसको ऑन पोजीशन पे करना है। ये इसकी चोक है, चोक को बाहर खींच लेना है चलाने से पहले। यहाँ पे इसकी किक है, किक को खींचेंगे स्टार्ट हो जाएगा, चोक को फ़ौरन वापस कर लेना है। ये यहाँ पे इसका एक्सीलेटर है, एक्सीलेटर को ऑपरेट करेंगे तो आगे प्लेट का चैन घूमने लग जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं, इस मशीन के मालिक बनना चाहते हैं, तो घर बैठे अभी अपना फ़ोन उठाएं, अपनी स्क्रीन पे दिए वाले नंबर पर फ़ोन करें, हमारे नुमाइंदे से बात करें, अपना ऑर्डर बुक करवाएं, घर बैठे कैश ऑन डिलीवरी। उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपने दोस्त शान मलिक को इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।